नमस्कार दोस्तों, आइए आप बताते हैं आपको आंवले का पौधा गमले में लगाएं। देखिए मैंने ये गमले में लगाया है आंवले का पौधा। अच्छी ग्रोथ है। थोड़ा चींटी हो गई थी तो मैंने कल इसमें मेडिसिन का स्प्रे किया है। और ये देखिए इसमें कुछ नए पत्ते भी आए हैं। ये मेरे पास देखिए 2 पौधे हैं आंवले के, ये मैंने दोनों गमले में लगाए हुए हैं। तो आप भी आंवले का पौधा गमले में लगाएं। आंवला लक्ष्मी जी का प्रतीक माना जाता है, बड़ा शुभ पौधा है। इससे घर में एक पॉजिटिव एनर्जी आती है आंवले से। इसको अवश्य घर में लगाएं।